हिकअप यानी हिचकी आपके पेट में मौजूद इस डायफ्राम के एबनॉर्मल तरीके से कॉन्ट्रैक्शन यानी सिकुड़ने के कारण आती है। ये आपका डायफ्राम है और ये इस तरह से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होकर आपको सांस लेने में हेल्प करता है। डायफ्राम के साथ आपके वोकल कॉर्ड की ये ग्लोटिस मसल भी खुलती है और बंद होती है। इन शॉर्ट डायफ्राम, लंग्स और ग्लोटिस मसल तालमेल से काम करते हैं। लेकिन कभी कभी आपका डायफ्राम सही तरीके से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं कर पाता है, क्योंकि कई बार आप जल्दी खाना खाते हो या ज्यादा कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पीते हो तो आपके डायफ्राम के नीचे मौजूद स्टमक इस तरह से फूल जाता है। स्टमक के फूलने से आपके डायफ्राम को सही से काम करने का स्पेस नहीं मिल पाता। इससे डायफ्राम पूरी तरह से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं कर पाने से आपके डायफ्राम और ग्लोटिस मसल का तालमेल डिस्टर्ब हो जाता है। अभी ये ग्लोटिस मसल सांस लेते समय अचानक से इस तरह क्लोज और ओपन होती रहेगी। ग्लोटिस मसल के सडन क्लोज होने की वजह से ऑक्सीजन सही से इनहेल नहीं हो पाती है और इसी वजह से हिकअप साउंड प्रोड्यूस होती है।